हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू द चैनल एंट्रेंस एग्जाम गाइड। सो गाइस, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं यूपी पुलिस एएसआई टाइप टेस्टिंग 2022 एडमिट कार्ड के बारे में। जी हाँ गाइस, आप लोग का यूपी पुलिस का एएसआई का टाइपिंग टेस्ट का जो एडमिट कार्ड है रिलीज हो चुका है। किस तरह से चेक करके डाउनलोड करना है, क्या स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर है, ऑफिशियल लिंक कहाँ से मिलेगी, हर एक चीज़ डिटेल में डिस्कस करेंगे आज इस वीडियो में। सिंपली डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस लिंक पे क्लिक करना, आपके सामने डायरेक्टली ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी। और गाइस, वहाँ पे आके आप लोग डायरेक्टली आपको जो अपना पीएनओ नंबर एंटर कर देना होगा। आपका जो डेट ऑफ बर्थ है, डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, आई एम नॉट अ रोबोट कैप्चा पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करके अपने अकाउंट में आप लॉगिन हो जाएंगे। और वहाँ से डायरेक्टली आपका जो गाइस आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। इन केस कोई प्रॉब्लम फेस होती है, कोई भी इशू, तो आप डायरेक्टली कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। हम ज़रूर आपकी मदद करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। थैंक यू फ्रेंड्स।